जिसको भी सर्दी जुकाम कफ छींक आना सामान्य रूप से ये भी एक वायरस से ही होता है, सर्दी जुकाम भी, तो उसके लिए अचूक औषधि है ये गिलोय, तुलसी और हल्दी। हल्दी को तो दूध में भी उबाल करके ले सकते हैं, और गिलोय तुलसी हल्दी इसका काढ़ा पूरे हिंदुस्तान के लोग पी सकते हैं, और ये 100% निर्दोष है। इसमें किसी तरह का कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं, कोई साइड इफेक्ट नहीं, और बुखार को भी एकदम से ठीक करता है। तो गिलोय सबसे बड़ा एंटीबायोटिक है, गिलोय सबसे बड़ा एंटीवायरस है, और सर्दी जुकाम और मैंने कहा डेंगू स्वाइन फ्लू चिकनगुनिया के लिए तो रामबाण औषधि। इस वीडियो के बारे में अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में भेजें, और फ्यूचर में आने वाली बेहतरीन वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें।